हाय एवरीवन, वेलकम टू सिंपल होम टिप्स यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक घरेलू नुस्खा शेयर करने वाली हूँ जो कि आपको कोल्ड, कफ, फीवर, नाक बंद, गले में खराश, हर तरह की प्रॉब्लम में काफ़ी फ़ायदा पहुँचाएगा। इस रेमेडी को यूज करते ही आप काफ़ी रिलीफ महसूस करेंगे। इसको बनाना भी बेहद आसान है और हर एज के लोग इसको यूज कर सकते हैं। तो इस रेमेडी को कैसे बनाना है, इसका यूज कैसे करना है, कितनी क्वांटिटी में लेना है, ये सारी चीज़ें मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों, यह एक काढ़ा है जिसको हर एज के लोग यूज कर सकते हैं और कफ और कोल्ड से रिलेटेड किसी भी तरह की आपको प्रॉब्लम है तो आप इससे कुछ घंटों में ही रिलीफ पा सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले इस काढ़ा को बना लेते हैं। इस काढ़ा को बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक पैन गैस स्टोव पर चढ़ा लिया है। मुझे इस कप से 1 कप काढ़ा बनाना है, तो इसके लिए 2 कप करीब पानी लेना होगा, क्योंकि इस काढ़े को 8 से 10 मिनट बॉईल करना है। तो इसके लिए आपको दुगनी क्वांटिटी लेनी होगी वाटर की। अब इसमें सारे इंग्रेडिएंट्स एक एक करके डाल देंगे। इंग्रेडिएंट्स के तौर पर सबसे पहले आपको 3 से 4 लौंग डालना है। ये मैंने यहाँ पर 3 लौंग लिया है। तो ये पानी हल्का गर्म हो चुका है, तो इसमें सबसे पहले लौंग डाल दिया मैंने। उसके बाद एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का डाल दिया। दोस्तों, इसमें जो भी सारी चीज़ें डाल रही हूँ वो सारी चीज़ें कोल्ड, कफ, चाहे थ्रोट इन्फेक्शन हो, छाती में बलगम जम गया हो या जुकाम की वजह से हल्का फीवर महसूस हो रहा हो, इन सारी चीज़ों के लिए ये सारे इंग्रेडिएंट्स रामबाण की तरह काम करते हैं। तो एक हरी इलायची भी मैंने डाल दिया, उसको हल्का सा खोल लिया मैंने, ताकि उसका जो अर्क है वो पानी में अच्छी तरह से घुल जाए। उसके बाद दोस्तों, आपको 5 से 6 तुलसी की पत्तियां लेनी है। तुलसी की पत्तियां तो आपको पता ही है कि ये सारी बीमारियों में बिल्कुल रामबाण की तरह काम करता है। अगर तुलसी पत्तियां आपके पास आपके घर में अवेलेबल ना हो तो आप पास पड़ोस में भी पूछ सकते हैं, किसी न किसी के पास तो ये पौधा ज़रूरी उपलब्ध होता है। उसके बाद जो सबसे ज़रूरी इंग्रेडिएंट्स हैं वो है अदरक। मैंने 1 इंच अदरक का टुकड़ा लिया है, उसको ग्रेट कर लिया है अच्छी तरह से। तो ये लगभग 1 टेबल स्पून ग्रेट किया हुआ अदरक मैं इसमें डाल दे रही हूँ। आप अदरक की जगह सौंफ का पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मार्केट में वह इजीली अवेलेबल होता है। तो आप दोनों में से कोई भी चीज़ यूज कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, आपको 1 टेबल स्पून के करीब अजवाइन डाल देना है। आपके छाती में जितने भी अगर बलगम जम गए हैं तो अजवाइन उसको निकालने में काफ़ी मदद करता है। अब इसमें 2 इंग्रेडिएंट्स और मुझे डालने हैं, लेकिन उनको ज़्यादा उबालना ज़रूरी नहीं है, तो इसलिए जब ये थोड़ा उबल जाए उसके बाद मैं उसको लास्ट में डालूंगी। दोस्तों, इस मिक्सचर को आपको बिल्कुल धीमी आंच पर 8 से 10 मिनट तक उबालना है, ताकि जो भी इंग्रेडिएंट्स हैं सभी का अर्क पानी में अच्छी तरह से घुल जाए। आप सोच रहे होंगे कि यह काढ़ा तो बिल्कुल कड़वा बनने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं है। इसमें लास्ट में जो एक इंग्रेडिएंट डालूंगी वह इसको टेस्टी बनाने में मदद करेगा, और वह किसी भी तरह की खांसी आपका हो, पुराना खांसी हो, जुकाम हो, हर तरह के खांसी जुकाम में यह बेहद ही फायदेमंद होता है। तो यह काढ़ा आपको बिल्कुल भी कड़वा नहीं लगने वाला है, इसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। इसको आप थोड़ा सा हिला दें। अब ये पानी लगभग 3 से 4 मिनट तक उबल चुका है। तो अब इसमें आपको आधा टेबल स्पून हल्दी पाउडर डालना है। दोस्तों, हल्दी एक बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक का काम करता है। हम बचपन से ही सुनते आते हैं कि जब भी सर्दी जुकाम हो तो दूध में हमारी मम्मी हल्का सा हल्दी डाल करके उबाल करके हमें पीने को देती हैं। तो इसलिए दोस्तों, हल्दी बहुत ही अच्छा एक एंटीबायोटिक है जो कि सर्दी जुकाम को दूर करने में काफ़ी हेल्प करता है। अब इसमें जो लास्ट इंग्रेडिएंट है वो है जैगरी यानी गुड़।
यह इसके टेस्ट को बढ़ाने में काफ़ी मदद करेगा। इससे आपका जो काढ़ा बन रहा है वह कड़वा नहीं लगेगा। और गुड़ खांसी में काफ़ी फायदेमंद होता है। आप गुड़ की जगह शहद भी डाल सकते हैं, लेकिन शहद को अभी बॉइल्ड करते हुए पानी में नहीं डालना होता है। काढ़ा बनने के बाद जब गुनगुना बाकी रहता है यानी ल्यूकवार्म रहता है, तब आप उस समय शहद मिला सकते हैं। तो मैं यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास गुड़ नहीं है तो शहद का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों अब 8 मिनट हो चुके हैं और अब इसको छान लेना है। जैसा कि मैंने बताया कि इस काढ़े को हर एज के लोग यूज कर सकते हैं। अगर आप बड़े हैं तो एक बार में 1 ग्लास का यूज भी कर सकते हैं। आप एक बार में ज़्यादा काढ़ा बना करके भी रख सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि आप उस काढ़े को एक दिन में ज़रूर कंज्यूम कर लें। और जब भी आप इसका इस्तेमाल करें तो आप इसको गुनगुना करके ही यूज करें, तभी यह फ़ायदा पहुंचाएगा। अगर यह काढ़ा बच्चे को देना है तो आप 1 ग्लास को 4 बार दे सकते हैं, यानी 1/4 ग्लास को आपको एक बार में देना है। आप सुबह दे सकते हैं, दोपहर दे सकते हैं, शाम को दे सकते हैं, और सोने से पहले तो आप इस काढ़े को ज़रूर दें दोस्तों। और लास्ट में कुछ टिप्स देना चाहूँगी कि जब आप सर्दी, खांसी, बुखार की समस्या से जूझ रहे हैं तो कोशिश करें कि जब भी आप पानी पिएं तो गुनगुना पानी ही पिएं और किसी भी तरह की ठंडी चीज़ों का उपयोग ना करें, जैसे कि आइसक्रीम हो या ठंडा पानी हो या राइस वगैरह खाना कुछ दिन के लिए छोड़ दें, तो आप इस समस्या से काफ़ी जल्दी निजात पा लेंगे। तो दोस्तों उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि दूसरों को भी इसका लाभ मिल सके। ऐसी ही यूज़फुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए। इससे मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगी उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। आपसे जल्द ही मिलती हूँ एक और यूज़फुल वीडियो के साथ। तब तक अपना और अपनी फैमिली का विशेष ध्यान रखें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।